देखो आपको इन सभी गैजेट्स को एक बार जरूर से देखना चाहिए। सबसे पहले तो आप मुस्लिम हो तो वीडियो को लाइक कर दो, लेकिन अगर आप हिंदू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नंबर 1, देखो कभी कभी क्या होता है, कुछ लोग मछलियों को दाना डालना भूल जाते हैं, तो इसी के सोल्यूशन के लिए ये वाला गैजेट बनाया गया है। इस वाले गैजेट में आपको पूरा फुल दाना भर देना है और ये सेट कर देना है कि दाना कब गिरेगा और कितना गिरेगा। उसके बाद ये गैजेट समय समय पर मछलियों को दाना देता रहेगा। नंबर 2, अब देखो कभी कभी क्या होता है कि टॉयलेट सीट में कचरा फंस जाने की वजह से पानी अंदर नहीं जा पाता, तो ऐसे में इस वाले गैजेट को बनाया गया है। इसे आपको टॉयलेट सीट के होल में घुसेड़ करके पंप कर देना है, फिर सारा कचरा बाहर चला जाए।